मौसम सरमा की आमद के साथ नज़ला, जुकाम, खांसी और नमूनिया के मरीजों में इजाफा होता जा रहा है। रोजाना सैकड़ों मरीज अस्पतालों और निजी क्लिनिक्स पर पहुंच रहे हैं, जिनमें बच्चों और खवातीन की तादाद ज्यादा है। सांगड़ से रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल रहमान खास कहली। जी अब्दुल रहमान। जी, इस वक्त मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सेवा हॉस्पिटल में मौजूद हूँ। मौसम सरमा होते ही एलर्जी की बीमारियों में इजाफा हो गया है और इस सिलसिले में बड़ी तादाद में जो मरीज हैं वो इस वक्त अस्पतालों का रुख कर रहे हैं। सांगड़ सिविल हॉस्पिटल में रोजाना की बुनियाद पर में 200 से 300 जो मरीज हैं वहाँ पर अस्पताल आ रहे हैं। बिलखसूस बच्चों के अंदर चेस्ट इन्फेक्शन और नमूनिया जैसी बीमारियां पाई जा रही हैं। तो इस सिलसिले में मेरी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सिविल हॉस्पिटल के सर्जन से बात हुई तो उनका ये कहना है कि सर्दी आते हुई ओपीडी में इजाफा हो गया है और रोजाना की बुनियाद पर यहाँ पे 30 से 40 खास करके जो बच्चे हैं वो एडमिट किए जा रहे हैं, उनका इलाज किया जा रहा है। डॉक्टर ने ये कहा है कि इस एलर्जी और खास करके मौसम सरमा की बीमारियों से बचने के लिए गर्म कपड़े मलबूसात का इस्तेमाल किया जाए ताकि इस बीमारी से बचा जा सके। इस वक्त यही सूरत हाल है कि बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो इस वक्त नजला, खांसी, एलर्जी, इस्तेमा व दीगर बीमारियों में घिरे हुए नजर आ रहे हैं। जी अब्दुल रहमान खास कहली हमें अपडेट करे थे, आपका बहुत शुक्रिया।